हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप SDMS से DAC सबमिट कैसे करेंगे, क्योंकि अभी सर्वर प्रॉब्लम के वजह से आप ऐप से DAC सबमिट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अभी ऐप सर्वर डाउन की वजह से उतना बढ़िया से चल नहीं रहा है। तो आप DAC SDMS से सबमिट कैसे करेंगे वो आज मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम अपना जो बुकिंग आया है उसे सेल्स ऑर्डर में जाके सर्च कर लेंगे। उसके बाद डिफ़ॉल्ट ऑर्डर पे जाने के बाद उसका देखिए यहाँ बुकिंग शो कर रहा है। उसका ऑर्डर नंबर पे सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो आप देखिए यहाँ पे इनवॉइस है, इनवॉइस पे सिलेक्ट कर देंगे। इनवॉइस पे सर्च करने के बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना होगा, स्क्रॉल करके आगे जाना होगा। मैं बता रहा हूँ अभी। देखिए आगे हम नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा इंटर DAC। हम यहाँ DAC डाल देंगे जो कस्टमर के फ़ोन में गया है। यहाँ हम DAC डाल देंगे। उसके बाद जहाँ ओपन दिख रहा है हम वहाँ पे कंप्लीट कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ देखिए हमारा डिलीवरी डेट आ गया। उसके बाद यहाँ डिलीवरी जो किया वो OTP से आ गया। मुझे ये जानकारी मिली तो मैं सोचा आप सभी को भी बता दूं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। इसी तरह से ऐप अभी जो डाउन चल रहा है तो आप SDMS से भी DAC को सबमिट कर सकते हैं।